हमिंगबर्ड अकेली ऐसी चिड़िया है जो पीछे की तरफ भी उड़ सकती है। और इसकी दिल की धड़कन 1 मिनट में 1200 बार। उल्लू अपनी गर्दन को लगभग 270 डिग्री तक घुमा सकता है, यानी पीछे से आता खतरा भी नहीं छुप सकता। बाज की नज़र इंसान से 8 गुना तेज होती है। 3 किलोमीटर दूर बैठकर भी वो अपने शिकार को देख सकता है। पेंगुइन उड़ नहीं सकते, लेकिन पानी में इतनी तेजी से तैरते हैं कि जैसे कोई रॉकेट हो।